السلام علیکم. ابھی ہم نے 7.5 پہ شروع کرنا ہے جس میں کریمر رولز اور میٹریسز رول ہے. دو رول ہمارے پاس یوز ہوتے ہیں. رول نمبر 1, اس کو ہم دو طرح سے کہتے ہیں, میٹرکس رول, MATRICES میٹریسز رول. سیکنڈ از کریمر رول. بیسیکلی دونوں رول کے ساتھ میتھڈ چینج ہو جاتا ہے لیکن آنسر سیم آتا ہے. پیپر میں آپ کو جس طریقے سے وہ بولے آپ نے اس طرح کرنا. سب سے پہلے میں آپ کو ان کے فارمولے بتاتا ہوں. نمبر 1 میں میٹرکس رول میں میٹرکس میتھڈ جو ہوتا ہے اس کے اندر ہمارے پاس ہم نے جو فارمولا نکالنا ہوتا ہے وہ ہوتا ہے ایکس از اکول ٹو اے انورس بی. ہمیں سب سے پہلے اگر اے انورس نکالنا ہے تو وہی پہلے آپ کو پتہ ہونا چاہیے, ایڈجوائنٹ اے اپان موڈ اے نکالیں گے. اور ایکس کی جو ویلیو ہوتی ہے وہ ویریبلس ہوتے ہیں جو ہم اس کے اندر ایکویشن میں یوز کرتے ہیں. ایکس وائی ہوتا ہے اور باقی اے کی ویلیو وہ کس طریقے سے لکھی جاتی ہے اس کا طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ یہ ہونا چاہیے اے ایکس پلس بی وائی از اکول ٹو کوئی بھی کانسٹنٹ سی لے لیتے ہیں, اے بی سی ڈی, اس کو ای کر لیتے ہیں اسمال. اسی طرح ہم دوسرا لیں گے اے ایکس بی وائی, پھر سی ایکس پلس ڈی وائی ایف. تو اے جو ہوتا ہے موڈ ہم لیں گے تو یہ اے کوفیشنٹ ان کے ایکس اور وائی کے جو کوفیشنٹس ہیں یہ کوفیشنٹس کہلاتے ہیں. تو اے بی سی ڈی آپ جو ایکویشن دی جائے گی وہ یہ ویلیوز آپ لیں گے تو یہ ایکس کے ہوں گے, یہ وائی کے ہوں گے, ٹھیک ہے. اور یہ ای ایف جو ہوتا ہے یہ ہمارے پاس بیسیکلی یہ بی ہوتا ہے. اب ہمارے پاس ایک چیز طے ہو گئی کہ اس طرح ایکویشن کو پہلے فالو اپ کرنا ہے تو جا کے سلیوشن نکالنا ہے, ادروائز سلیوشن نہیں نکلے گا. تو سب سے پہلے میٹریسز میتھڈ سے سالو کرنے کے لیے پہلے یہ چیز دیکھنے کی بجائے سیکنڈ میں آپ کو ساتھ ہی بتا دیتا ہوں کہ کریمر رولز کیا ہوتے ہیں. نمبر 2 میں کریمرز رول, یہ بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے بورڈ کے لیے. اس میں سے ایک کویشچن ڈیفینیٹلی آ جاتا ہے, یا میٹریسز میتھڈ یا کریمر رولس. یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے. کریمر رول میں بھی سیم ایسا ہی ہوگا, یہی کویشن لینی ہوگی, اے کی ویلیو بھی یہی ہوگی, بی کی ویلیو بھی یہی ہوگی, ایکس ایکسس بھی یہی ہوگا, لیکن جو ہمیں فارمولا یوز کرنا ہے وہ ہم ایکس نکالنے کے لیے اے اس کے بیس میں ایکس لکھیں گے. اس کو ہم پھر موڈ نکالیں گے ڈیوائڈیڈ بائی موڈ اے, یہ اس سے ایکس کی ویلیو نکل آئے گی. ایکس اگر ویریبل ہوگا تو, اگر یہاں کوئی اور ویریبل ہوگا تو پھر پیسے نکالیں. تو وائی از اکول ٹو اے, اب یہاں وائی لکھیں گے بیس میں, اس کا موڈ نکالیں گے اور موڈ جو اس کا آنسر آئے گا وہی ان دونوں کا آنسر آئے گا. یہاں ہم ایکس وائی, تو ہم اب اس کو سلوشن شروع کر رہے ہیں. ہم ایک کویشچن کو دونوں میتھڈ سے سالو کریں گے, اس سے یہ ہوگا کہ آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ کریمر رول سے اور میتھڈ رول سے, میٹریسز رول سے کیا فرق پڑتا ہے. تو فرسٹ اسٹیپ میں میں ایکسرسائز 7.5 کا کویشچن نمبر لے لیتا ہوں 6. اس لیے کہ اس میں ہمیں پہلے اس طرح اس کو ارینج کرنا پڑے گا. اب میں 6 میں ہے کیا, 6 میں ہمارے پاس ہے وائی از اکول ٹو 2x پلس 2 اینڈ وائی ایکس از اکول ٹو 3 مائنس 2y. اب یہ دیکھیں اس فارم میں نہیں ہے. جب تک یہ اس فارم میں نہیں آئے گا, یہ جو میں نے فارم بتائی تھی اے ایکس بی وائی اور یہ والا, تو اس فارم کے بغیر ہمارے پاس یہ ہم سلوشن بھی یہ ویلیوز نہیں لے سکیں گے.
तो अब क्या करते हैं, इसको पहले कम सारों को उठा के पहले एक साइड पे ले जाएं, इसमें इसको हम सपोज इसके इक्वलिंग कर देते हैं, 2x पहले ही इधर है, फिर y को उठा के इधर लेंगे तो ये जाकर माइनस हो जाएगा, ये प्लस 2 पहले ही इधर है, इक्वल टू अब क्या हो गया 0। इसमें भी क्या करेंगे, ये x पहले ही इधर है, ये माइनस 2y इधर आएगा तो प्लस 2y हो जाएगा, ये 3 भी इधर आएगा तो माइनस 3 इक्वल टू 0। अब हम उसको उस फॉर्म में बना के लिख लेंगे, पहले x फिर y, ये कांस्टेंट है, इसको उठा के उस तरफ लेके जाना है, क्योंकि हमें ये इसकी वैल्यू जो हमने ये की थी e और f, ये हम बनाने के लिए क्या करेंगे, ये वैल्यू जो है इसको उठा के उधर लेके जाएंगे, ये बन जाएगा 2x माइनस वाई इज इक्वल टू, ये उधर चला जाएगा माइनस 2, एंड एक्स प्लस 2y ये उधर जगह जाएगा प्लस 3। अब ये हमारे पास इक्वेशन 1 हो गई, ये इक्वेशन 2 हो गई। अब हम इसको जैसे हमने पहले आपको बताया था कि ये a की वैल्यू हम निकालेंगे, a की वैल्यू यानी कि ये a है, ये b है, ये c है, ये d है, जो कोफिशेंट इसका है, इसका है, इसका है, इसका, इसका वही हम a की वैल्यू लेंगे, और जो हमने इस साइड पे लिया है ये हमारा b बन जाएगा। तो हम इसको चाहे मैट्रिसेस मेथड से करें या क्रैमर रूल से करें, ये स्टेप तो करने ही पड़ते हैं। अब यहाँ पर a की वैल्यू हमारे पास क्या होगी, इस मैट्रिक्स फॉर्म में लिखना पड़ेगा, ये 2 माइनस 1 कोफिशिएंट, ना कुछ ना हो तो माइनस, इसके साथ 1 होता है तो माइनस 1, ये 1 है, ये 2, और b हमारे पास क्या बन जाएगा, माइनस 2 एंड 3। x की वैल्यू क्या होगी, वही वेरिएबल है x और y, तो ये x और इस तरह y, सिंपल हमारे पास ये आ गया। अब हम पहले इसको मैट्रिसेस में सॉल्व कर देंगे, मैट्रिसेस मेथड, मैट्रिसेस मेथड के मुताबिक हमें सबसे पहले फार्मूला बताना चाहिए, x इज इक्वल टू a इनवर्स b, फर्स्ट स्टेप में हम क्या निकालेंगे, a इनवर्स फार्मूला होता है एडजॉइंट a अपॉन मॉड a। तो स्टेप में पहले ये मॉड ए अगर ज़ीरो हो जाता है तो आगे नहीं चलेगा, पहले हम मॉड ए निकालेंगे, मॉड ए ये वाली वैल्यू जो मैंने आपको लिखाई थी 2 माइनस 1 1 2, ये वैल्यू वहाँ पर हम निकालते हैं, 2 माइनस 1 1 2। तो इसमें क्या होता है, इसको पहले इससे मल्टीप्लाई करते हैं, फिर माइनस लिख के फिर से करते हैं, तो ये बन जाएगा 2 डिवाइड बाई 2 माइनस 1, ये हमेशा याद रखें ब्रैकेटों में लिखेंगे, जब बगैर ब्रैकेट के लिखेंगे तो सॉल्यूशन सही नहीं निकलेगा, 4 एंड माइनस माइनस प्लस 1, 5 नॉट इक्वल टू 0, जब 0 नहीं है ये बन जाएगा नॉन सिंगुलर। इसके बाद हम एडजॉइंट ए निकालेंगे, एडजॉइंट ए में मैंने आपको बोला था कि जैसे ये ए की वैल्यू थी तो इसकी ये दोनों प्लेस चेंज कर देते हैं, इनके साइन चेंज करते हैं, दोनों वही हैं तो इसलिए सेम रहेंगे, या माइनस वन और ये प्लस वन हो जाएगा, तो ए इनवर्स एडजॉइंट ए वन मॉड ए। तो पहले एडजॉइंट ए लिखेंगे, 2 1 माइनस 1 2 डिवाइडेड बाई 5, तो हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं 1 अपॉन 5 2 1 माइनस 1 2, ये आ गया हमारे पास ए इनवर्स। अब हमने क्या करना है, इसकी वैल्यू जैसे x है इनवर्स, तो हम लेंगे x इज इक्वल टू a इनवर्स b, तो a इनवर्स की वैल्यू तो ये आई है, इसको 1 अपॉन 5 यहाँ छोड़ देते हैं, 2 1 माइनस 1 2 ये इनवर्स हो गया, और b की वैल्यू ये मैंने कहा था कि ये हमने
ये जो बी की वैल्यू लिखी थी माइनस टू थ्री, ये कहाँ से ली थी, ये वाली, तो बी की जगह पर ये लिखी थी माइनस टू एंड थ्री। ये एक्स की वैल्यू हम बाद में एक्स वाई लिख लेंगे, वन अपॉन फाइव। अब ये रो है, ये कॉलम एक ही है, तो एक ही दफ़ा में मल्टीप्लाई होगा, पहला पहले के साथ देन प्लस सेकंड को सेकंड के साथ, टू माइनस टू देन प्लस वन को थ्री के साथ, फिर माइनस वन को माइनस टू के साथ, प्लस टू को थ्री के साथ। तो एक्स की वैल्यू वन अपॉन फाइव तो यहाँ आएगी, ये माइनस फोर हो जाएगा, प्लस थ्री, ये प्लस टू प्लस सिक्स, दैट मीन वन अपॉन फाइव माइनस वन एंड एट। अब हम इसको आपस में मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो ये इसके साथ माइनस वन अपॉन फाइव हो जाएगा और ये एट अपॉन फाइव। तो एक्स हमारे पास क्या था, एक्स और वाई, माइनस वन अपॉन फाइव एंड एट अपॉन फाइव। तो पहला पहले के बराबर होता है, सेकंड सेकंड, तो सॉल्यूशन सेट में हमारे पास क्या आएगा, एक्स इज इक्वल टू माइनस वन अपॉन फाइव और वाई इज इक्वल टू एट अपॉन फाइव। तो बाद दफ़ा हमें एट को डिवाइड भी करना चाहता है, ये न्यूमरेटर है डिनोमिनेटर ये बड़ा हो गया, तो इसको फाइव अंदर फाइव, एट माइनस फाइव इज थ्री, वन और थ्री अपॉन फाइव, तो हम इसको या वन और थ्री अपॉन फाइव। तो ये हमारा एक्स और वाई का आंसर आ गया। ये भी हमने क्रैमर रूल मैट्रिक्स रूल से किया है। जब मैट्रिक्स रूल का ये रिजल्ट आया है, अब हम इसी क्वेश्चन को इसी क्रैमर रूल से करेंगे, ताकि दोनों हमारे मेथड पता चल जाएंगे हमें हैं क्या। तो मैं अब इसी क्वेश्चन को, ये हमारे पास प्रोसीजर ये जो लिखा था हमने, ये सारे का सारा सेम रहेगा क्वेश्चन में, मैं ये दोबारा नहीं लिख रहा, आप इसको दोबारा खुद लिखेंगे, इसको कन्वर्ट करना सीखेंगे। ये सारा करने के बाद टू एक्स माइनस टू, ए की वैल्यू यही होगी, बी की वैल्यू यही होगी। अब मैं जैसे मैंने आपको बताया था कि क्रैमर रूल में ये हमें चाहिए, तो इसका मेथड मैं आपको बताता हूँ कि इसको कैसे सॉल्व करना है। तो हम ए की वैल्यू यही लेंगे और बी की वैल्यू यही लेंगे, बाकी मैं आपको नेक्स्ट पेज पे हम जा रहे हैं, हम वहाँ वही वैल्यू मैं लिख रहा हूँ, ये चीज़ ही कैसे लिखेंगे। अब मैं आपको दिखा रहा हूँ ये क्रैमर रूल से, ठीक है, क्रैमर रूल। तो ए हमारे पास जो वैल्यू पीछे हमने लिखी थी वो क्या थी हमारे पास, ये देख सकते हैं, टू माइनस वन, समझ आ रहा है, टू माइनस वन वन टू, यही मैं लूँगा अगर, क्योंकि मैं उसी को कर रहा हूँ, टू माइनस वन वन टू, टू माइनस वन वन टू, और बी की जगह माइनस टू थ्री, ठीक है। ये बी माइनस टू एंड थ्री। अब मैंने आपको फार्मूला बताया था कि स्मॉल एक्स किसके बराबर है, ए एक्स अपॉन मॉड ए, और वाई की वैल्यू ए बेस वाई मॉड अपॉन मॉड ए। तो हमें सबसे पहले तो इसका मॉड ए निकालना है, बेशक वही आएगा लेकिन मेथड हम सेपरेट कर रहे हैं, तो सबसे पहले मॉड ए निकालेंगे, टू माइनस वन वन टू, इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे, फिर माइनस लिख के इसको इससे, यानी कि टू मल्टीप्लाई बाय टू माइनस वन मल्टीप्लाई माइनस वन, फोर माइनस माइनस प्लस वन इज इक्वल टू फाइव, फिर वही है नॉट जीरो, तो इसको लिखेंगे नॉन सिंगुलर। अब देखिए हमारे पास ये ए आ गया, मॉड है, नॉन सिंगुलर है, आगे कंटिन्यू करेंगे। तो अब हम निकालेंगे ए एक्स और फिर उसका मॉड, बहुत इजी मेथड है ए एक्स का। ए एक्स जब निकालना है आपने तो क्या लिखना है,
ये देखें, ये हमारी एक्स की वैल्यू थी, ये वाई की वैल्यू थी। जब हमारे पास ए एक्स लिखना है तो इसमें एक्स की ये वैल्यू नहीं होगी, फिर क्या होगा इसकी जगह पर, तो इसकी जगह पर हम बी की वैल्यू लगाएंगे, वाई अपनी जगह पर रहेगा, यानी कि ये हट गया तो इसकी जगह पर माइनस टू और थ्री, वाई की जगह माइनस वन एंड टू सेम रहेगा। तो ए एक्स, अब इसका मॉड निकालना है, तो मॉड ऐसे निकाला जाता है माइनस टू माइनस वन थ्री टू, हम इसकी वैल्यू निकालेंगे, माइनस टू को टू से मल्टीप्लाई किया, देन माइनस लिखने के बाद इसको इससे करेंगे, थ्री को माइनस वन, माइनस फोर माइनस माइनस प्लस थ्री माइनस वन। अब हम कह सकते हैं कि हमारे पास ए एक्स मॉड की वैल्यू माइनस वन आ गई। अब हम निकालेंगे इसी तरह ए वाई, वाई बेस में आना चाहिए, ये ख्याल रखिएगा। तो जब, अब मैंने जैसे आपको बताया था कि ए वाई में, जैसे हमने ए एक्स में बोला था कि उसकी जगह एक्स की वैल्यू नहीं होगी तो क्या होगी, बी की वैल्यू, ये वाली बी की वैल्यू। इसी तरह जब वाई हम लेंगे तो उसमें वाई की वैल्यू नहीं होगी, फिर उसकी जगह क्या होगा, वापस वही बी की वैल्यू होगी, लेकिन एक्स अपनी जगह पर आएगा, जो ये था टू वन, टू वन तो आएगा ही, लेकिन वाई की जगह पर जब हमें निकालना है तो उसकी जगह वैल्यू माइनस टू थ्री लिखेंगे। अब हम इसका मॉड निकालना है तो हम क्या लिखेंगे, ए वाई मॉड, ऐसे फॉर्म में मॉड इसको कहते हैं, टू माइनस टू वन थ्री। इसमें हम वैल्यू नहीं निकाल सकते, इसमें निकाल सकते हैं, तो इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे, टू देन माइनस लिखने के बाद इसको सिक्स प्लस टू दैट मीन एट, तो ए वाई मॉड हमारे पास एट आ गया। अब हम क्या करेंगे, हमें पता है कि x इज इक्वल टू ए एक्स मॉड अपॉन मॉड ए, तो ए एक्स की वैल्यू हमारे पास क्या है, माइनस वन, माइनस वन मॉड ए, वो ऊपर फाइव लिखा हुआ, फाइव यानी कि माइनस वन अपॉन फाइव, इसी तरह y इज इक्वल टू ए वाई मॉड अपॉन मॉड ए, वाई में हमारे पास एट आ गया, नीचे फाइव, तो ये क्या बन जाएगा, एट अपॉन फाइव, दैट मीन एक्स का आंसर ये आया, वाई का आंसर ये आ गया। ये हमने पहले इसको डिवाइड किया था, वन होल फाइव, वन था फाइव और थ्री हो अपॉन फाइव, तो माइनस वन अपॉन फाइव एंड एट अपॉन फाइव, पहले भी हमारे पास यही आंसर आया था, आप देख सकते हैं इसको सॉल्यूशन जब हमने निकाला था बाय यूजिंग, हमने मैट्रिसेस मेथड जब किया था तो हमारे सॉल्यूशन के बाद वही चीज़ आई थी माइनस वन अपॉन फाइव और एट अपॉन फाइव, और उसके बाद जब हमने क्रैमर रूल से सॉल्व किया है, क्रैमर रूल से, तो ये चीज़ सॉल्यूशन के बाद हमारे पास वही आ गया माइनस वन अपॉन एट अपॉन फाइव। तो ये जो आपको मैंने दोनों मेथड बताए हैं बहुत इजी मेथड हैं, सिर्फ आपने एक दफ़ा, मैं रिव्यू फिर कर देता हूँ क्रैमर में, तो मैंने आप कैसे बोला था कि ये हमें एक्स ए एक्स मॉड अपॉन ए मॉड ए लेना है, ए वाई ए वाई अपॉन मॉड ए, सिर्फ चेंजेस कहाँ आई हैं, मॉड ए तो वैसे ही निकाला हमने, ए एक्स में एक्स की वैल्यू नहीं होगी, जो हमारी ये वैल्यू होती है पीछे, ये एक्स है ये वाई है, ये नहीं होगी इसकी जगह, फिर ये क्या आएगी, ये बी की वैल्यू लिखी, वो हमने बी लिख दी, फिर उसके बाद मॉड निकालने के बाद वैल्यू निकाली ये, फिर दोबारा ये वाई जब निकालेंगे तो ये वाई में भी वाई की वैल्यू नहीं होगी, इस जगह पर हमने जैसे ये माइनस वन टू था, इसकी जगह पर हमने माइनस टू थ्री लिख दिया, बाकी इसको ए एक्स की वैल्यू वही लिख दी, फिर ये वाई पर मॉड निकाला ये आ गया। हमने इस फार्मूले में जब हमने पुट किया ए एक्स अपॉन मॉड ए माइनस वन अपॉन फाइव हो जाए, इसकी जगह माइनस वन और ये फाइव, तो माइनस वन अपॉन फाइव, और ये वाई मॉड ए अपॉन ए वाई अपॉन मॉड ए
इसकी वैल्यू 8 थी, 8 अपॉन 5, 8 अपॉन 5, तो हमारा सोल्यूशन सेट क्या निकला है, -1.5। इंशाल्लाह उम्मीद करता हूँ कि आपको मैट्रिसेस रूल और क्रैमर रूल इसके बाद मज़ीद समझने की ज़रूरत महसूस नहीं होगी, और ये दो मेथड इसके अलावा आप एक दो क्वेश्चन और कर लेंगे तो इंशाल्लाह आप इस मैट्रिसेस मेथड को ज़रूर सॉल्व कर लेंगे। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।